ये वाली जगह पे हमने अभी बनाना है, क्या नाम है, पानी वाला वो सिंक बनाना है। ठीक है, पहले तो ये किचन बना हुआ है लेकिन इसके अंदर पानी वाला सिस्टम नहीं है। अभी ये हटाएंगे हम लोग। ठीक है, हटा के इस जगह पे इसके नीचे शिफ्ट करेंगे, ये सामान निकाल देंगे, इसके नीचे शिफ्ट करेंगे। ठीक है ना, फिर वहाँ पर पानी का सिस्टम बनाएंगे। फिर ऐसे ही नया बनेगा। ठीक है, उसके ऊपर ऐसे मार्बल लगेगा, फिर वहाँ पर ये ओवन हटा के उसके वहाँ पर नलका लगेगा। ये सारा आपको यहाँ बताएंगे। ठीक है, यहाँ भी किचन का सारा इधर प्रोसेस होगा। ठीक है, पहले किचन दूसरी तरफ है, मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये कारपेंटर बना रहा अपनी चाल। ठीक है, और अपनी चाल बनाएगा। जो ये वाला यहाँ कारपेंटर काम करेगा ना, यहाँ पर ये जो साइड पे ये वैनिटी बनी हुई ना, ये वाली इस तरह की वैनिटी बनाएगा वो वाली। ठीक है, सेम इस तरह की होगी लेकिन कलर ब्लैक होगा, उसका शीट का कलर ब्लैक होगा। ठीक है, कारपेंटर ये शीट वीट पुरानी निकाल देगा। जहाँ ये शीट लगी हुई यहाँ पर लगेगी बाद में टाइल। ठीक हो गया, तो इस वजह से ये कारपेंटर ये निकाल रहा है। ठीक है, मैं आपको दूसरा किचन दिखाता हूँ जो अपने ख़त्म करना है। और दूसरा हमारे पास ये वाला वो किचन है। ठीक है, इसको डब्बे वब्बे निकाल के सारा, ठीक है, सारा ख़त्म कर देना जरा। ठीक है, इस जगह आएगा बाथरूम। ठीक हो गया। ठीक है, पहले सारे डब्बे शब्बे कट के फिर टाला वाला निकल गया। ठीक है, और दरवाज़ा भी निकल जाएगा। ठीक है, फिर उस तो बाद एक बाथरूम से वो आएगा कि ना कमोड और एक बेसन। ठीक है, ज़्यादा कुछ नहीं ले करना, सिर्फ दो चीज़ आएंगी क्योंकि छोटी जगह है, इस वास्ते दो चीज़ें ले करनी। पहले आप बाथरूम बनाया सी। ठीक है ऐसे। ठीक है, दो बाथरूम से ही छेल वेल के पूरा सिंगल एक बाथरूम करता बड़ा। ठीक है, और उस बाद इन्होंने एक बाथरूम कट पै रहा, कहते किचन दूसरी तरफ शिफ्ट कर दो और इत्थे बना दो बाथरूम। ठीक है, फिलहाल हर चीज़ बाहर निकलेगी। ठीक है, सफाई होगी, दरवाज़ा खुलेगा, फिर उस बाद सैटिंग करांगे कित्थे बेसन आएगा और कित्थे कमोड आएगा। ठीक है ना, तो फिलहाल असी इनू बाद च छेड़ांगे। ठीक है, पहलो असी ला रहे हैं उन्होंने पहले किचन का काम ख़त्म करना। ठीक है, कह रहे पहले किचन ओके कर दो सानू। ठीक है, असी इस्तेमाल कर सकिए, उधर का सारा सामान इधर शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, फिर उस बाद अगे चलांगे। ठीक है, इतने शिफ्ट हो गई है। ठीक है, उधर काम शुरू हो गया। ठीक है, कारपेंटर आया सी, पमैश वगैरह लैके चला गया, इतने वैनिटी बनेगी। ठीक हो गया, तो मार्बल का ऑर्डर देता, इस चीज़ में मार्बल आएगा, जो वैनिटी बनेगी उसते मार्बल आ जाएगा। ठीक है, वो सामने उत्थे नलके का पॉइंट आ जाएगा। ठीक है, तो लैना पानी दियाँ बाहर निकल जानियाँ। ठीक है, तो बाकी बिजली वाले ने फ़ोन किया इलैक्ट्रीशियन। अब और थोड़ा अगे पीछे जाएगा, थोड़ा उत्ते हो जाएगा या इस दीवार से आएगा, कंसील आएगा। पहले ओपन आना है, इनू कंसील करना है। ठीक है, इस दीवार के सामने आ जाएगा, कंसील हो जाएगा। ठीक हो गया, तो गर्मी टाइट है। ठीक है, सामने जो रोड है इशारा फैसल है। ठीक हो गया, बाहर टाइट गर्मी है। ठीक है, और लैना इतने बाहर दोनों निकलियाँ, एक पानी की लैन उत्ते चली जाएगी। ठीक है, और जो ड्रेन वाली लैन है वो नाल वो बाहर निकल जाएगी, फिर वो उधर बाद दूसरी जगह मिला देवांगे असीं। सही है, तो इस तो बाद तुहानूं अगे दिखावांगे अगे का प्रोसेस। ठीक है, बाकी अजे तक वीडियो में लाइक नहीं किया, वीडियो में लाइक कर दो और सोना या कमेंट कर दो और चैनल सब्सक्राइब जरूर कराया करो यार। सही, इस बार अगे तुहानूं प्रोसेस दसांगे। ठीक है, लो जी मिस्त्री आ गया। ठीक है, ये थल्ले जिहड़ा प्लेटफॉर्म बनेगा, इत्थे 2 20 इंच का। ठीक है, वो प्लेटफॉर्म बनाएगा। ठीक है, मालवल पा के कते पा के प्लेटफॉर्म बनाएगा। ठीक है, असी पानी का काम कर दिता वा। ठीक है, थल्ले ड्रेन का काम भी हो गया, लाइना बाहर कट दी। ठीक है, हुण रह गया मिस्त्री का काम। मिस्त्री प्लेटफॉर्म बनाएगा, फिर उस तो बाद कारपेंटर आएगा, तो कारपेंटर आके अपनी वैनिटी रखेगा। ठीक है, और बाकी चलो देखते हैं, ये बन जाए फिर उस तो बाद तन दिखाने। ठीक है, उत्तर पूरी टाइल लगेगी। लो जी, ये हमारा बन के हो गया तैयार। ठीक है, प्लेटफॉर्म। ठीक है, अभी इंतज़ार है कारपेंटर का। कारपेंटर आएगा, इस पर वैनिटी आकर रखेगा, फिर इसके ऊपर मैं मार्बल ला के इसके ऊपर मार्बल रख लूँगा। ठीक है, फिर ऊपर वाली टाइल लग जाएगी। ठीक है, ये तो काम हो गया हमारा। ठीक है, अभी गीला है। ठीक है, अभी शाम को इसको पानी लगाएंगे, सुबह लगाएंगे। ठीक है, जब तक ये पका हो जाएगा। ठीक है, फिर सुबह वैनिटी लेके आएगा कारपेंटर, वो रख देंगे, फिर मार्बल आएगा। ठीक है,
बाकी उसके बाद आगे वाला प्रोसेस बाद में होगा। ठीक है।